थैंक यू. डेफिनेटली दादा साहेब फाल्के अवार्ड है एंड इट्स बीन रनिंग फ्रॉम लास्ट 25 ईयर्स. आई एम वेरी हैप्पी दैट आई एम अ पार्ट ऑफ इट टुडे. एंड जहाँ तक कि लुक की बात है, मुझे कुछ ट्रेडिशनल करना था, साड़ी पहना था हैंडलूम विच इज़ डेफिनेटली मेड इन इंडिया टाइप्स. सो आई वॉज रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू डू समथिंग न्यू फॉर दिस अवार्ड एंड योर आई एम ग्लैड दैट यू लाइक्ड इट. डेफिनेटली बहुत मायने रखता है. आई थिंक हर अवार्ड मायने रखता है बिकॉज कहीं ना कहीं वो जो लोग पूरा साल मेहनत करते और उनके जो प्रोडक्ट्स बाहर आते, डेफिनेटली जब उन्हें अवार्ड मिलता है या अप्रिसिएशन मिलता है, इट्स अ फॉर्म ऑफ रिवॉर्ड एंड इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो आई थिंक एनी अवार्ड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. And this is definitely, it's been running for so many years and one of the very prestigious family is taking care of it, so it feels great. Deepika ke saath jo hua hai uske bare mein kya kehna hai? Kya hua hai? Deepika ko Priyanka Chopra kehke bulaya hai. मैं क्या कहूँगी, जो कहना दीपिका को कहना होगा. व्हाट विल आई डू. आई फील अमेजिंग. आई फील आई एम ग्लैड दैट इन बॉलीवुड, आई मीन ऑफ कोर्स आई वुड कंसिडर इवन टॉलीवुड कॉलीवुड समवेयर पार्ट ऑफ इंडिया, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री. एंड आई थिंक इट्स ग्रेट दैट इट्स क्रिएटेड अ रिकॉर्ड विच इज़ अमेजिंग. आई स्टिल कॉन्ट बिलीव दैट इट्स क्रॉस सो मच, बट आई एम रियली हैप्पी बिकॉज आई थिंक बहुत सारे, आज ही मैंने उनकी मेकिंग देखी है एंड द काइंड ऑफ इन्वॉल्वमेंट ऑफ पार्ट वन एंड पार्ट टू इज इट्स अ ग्रेट फिल्म एंड आई विश आई कुड बी अ पार्ट ऑफ सच फिल्म इन फ्यूचर. Yes. Well, as I mentioned before, I'm doing a very small cameo with Akshay sir, and I'm very happy that after Vajah Tum Ho, whatever my popular perception was, people have thought about me something different, and they gave me a village look. So I am really excited. It's a very small special appearance with him, but it's a nice comedy romantic scene, and I'm sure people will love it. It's come out very nice. Thank you. I just want to say it's a pleasure and an honor to have received this award, and I want to thank the Dada Saheb Phalke Foundation from the bottom of my heart, and once again honored to have this. Thank you so much. Well, do nahi hai, ek mere father-in-law ka award hai, that's his lifetime achievement award, so I have the honor of holding two, though I have received just one. So yeah, ek minute, sir is coming. Hi. आइए. हाँ जी बोलिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू वेरी मच. ग्रेट प्रोग्राम, वेरी वेरी नाइस प्रोग्राम. आई एम वेरी ग्लैड दे हैव ऑनर्ड द टेक्नीशियंस हु आर ऑलवेज बिहाइंड द कैमरा. दिस इज समथिंग वेरी वेरी encouraging for these people, and God bless them. Great program, I love them. बहुत अच्छा है दादा साहब. तो भी जैसे हम महात्मा गांधी हमारे फादर ऑफ द नेशन थे, तो दादा साहब फाल्के जो हैं हमारे फादर ऑफ द फिल्म इंडस्ट्री, इनकी वजह से ही आज लाखों करोड़ों आदमी को करोड़ों की रोजी रोटी चल रही है. तो हम ये अवार्ड एक बहुत बड़ा अवार्ड है, उसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ऐसा अवार्ड हमें दिया गया. थैंक यू. सी द काइंड ऑफ लव एंड अफेक्शन विच दंगल हैज रिसीव्ड and the kind of appreciation which Dangal has received from various award functions, including this prestigious one, and from the people of country, it's quite overwhelming for us, and we truly feel very humbled for it. And I am looking forward to a very nice evening today. Yeah. See, any form of recognition is extremely welcome, you know, and you feel truly humbled and you feel very rewarded for the effort which you have put in into making something which is so special. So truly a very good feeling for sure. How early has record yep. I think it's a fabulous time for our industry. A movie like Bahubali is doing such a fantastic business, and it's a very welcome sign, and I think we should feel very very encouraged from the performance of Bahubali, and really work hard, you know, and to get ourselves closer to this kind of performance. Dangal has been doing very well in China. I mean, it's a very good feeling for all of us.
थैंक यू सो मच फॉर अ चेंज. आज अवार्ड शायद मिलने वाला है नेगेटिव कैटेगरी, वो भी मेरे लिए पहली बार है, तो अच्छा लग रहा है. बहुत प्रेस्टिजियस है दादा साहेब फाल्के फिल्म फाउंडेशन, सो इट्स ग्रेट टू रिसीव दैट. आज आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा, क्योंकि आज मैंने एक फिल्म खत्म की और मुझे लगा कि यही एग्जैक्टली बात मैं सोच रही थी कि राइट फ्रॉम योर कैमरामैन टू योर लाइट मैन, ये लोग जो इतनी मेहनत करते हैं, जो हमें मतलब हम सिर्फ जाके कैमरा के आगे खड़े हो जाते हैं, मेहनत हम भी करते हैं, लेकिन उनकी इतनी फिजिकल मेहनत और इतने प्यार से आपको लगता है परिवार है, लेकिन एक शिकन नहीं आती उनके माथे पर. इतनी पसीने, गर्मी, हम लोग एसी लेकर बैठे हैं. दे वर्क एंड सल्यूट्स टू देम एंड आई एम सो ग्लैड उनको यहाँ अवार्ड मिला. ये साल तो मी एंड माँ को जाएगा और उसे एब्जॉर्ब करूंगी, उसे लेकर हर जगह ट्रैवल कर रहे हैं. अगले साल आई एम श्योर आई विल बी राइटिंग सम नॉवेल, लॉट्स ऑफ देम, यू विल सी मी इन अबाउट 10 फिल्म्स दिस ईयर. मुझे सराहा जा रहा है एज अ प्रोड्यूसर, सो दैट्स व्हाई आई एम हियर. इट्स एन ऑनर टू बी हियर, क्योंकि हर अवार्ड आपको सिखाती है कुछ आगे बढ़ना और कुछ अच्छा और भी काम करना, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ. मूवीज की बात करें तो बाहुबली है, सिद्धन है, ट्रेमेंडियस सेलेक्शन. आई थिंक आई वॉच बाहुबली, आई लव्ड इट. आई लव द वे इट्स शोन, लार्जर देन लाइफ. आई थिंक वेरी प्राउड दैट यू नो वी रीच दैट अमाउंट, दैट इट्स क्रॉस द बॉक्स ऑफिस वेरी वेल. So feels good. Yeah, of course. Social media लगातार बढ़ रहा है. बढ़ा जा रहा है. हिंदी फिल्म बॉलीवुड में अगर बनती है तो कौन से एक एक्टर है वो निभा सकते हैं? हिंदी में एक्चुअली तमन्ना भी तो हिंदी एक्टर है, सो वाई नॉट, वो भी तो हिंदी एक्टर है, उसको ही मैं बोलूँगी करने के लिए. आई थिंक द एक्टर्स वेर परफेक्ट एंड फैंटास्टिकली वेल रिटन एंड वेल डायरेक्टेड. आई थिंक flawless film. There are many upcoming projects. Now Sarkar 3 is releasing from Eros, and Muna Michael and Shubh Mangal Savdhan, so all this is coming on the pipeline. Sarkar ki ho rahi hai promotion, start hui hai. Thank you. मुझे अवार्ड नहीं मिल रहा है, मैं यहाँ पे ये फंक्शन में आया हूँ, शायद मेरे हाथों से किसी को अवार्ड दिलवाएंगे, तो सारे दोस्त लोग हैं इसलिए मैं आया हूँ और बड़ी खुशी की बात है. अवार्ड कोई भी हो बहुत महत्वपूर्ण होता है, ख़ासकर दादा साहब अवार्ड जो है वो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है. सो इट्स अ वेरी नाइस एंड गुड फंक्शन हियर एंड आई जस्ट अटेंडेड हियर, ये भाई इसलिए आया हूँ कि सारों को मुबारकबाद दे सकूँ, सारे दोस्त लोग हैं. अवार्ड तो खैर बहुत सारे हो गए हैं और ये तो मैं पहली बार यहाँ आया हूँ तो इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं पता है, लेकिन जहाँ पे भी ये वर्ड जुड़ा होता है दादा साहब फाल्के तो मुझे लगता है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट अवार्ड हो जाता है. अभी ये फिल्म ख़त्म की है मैंने मुबारका, तो वो रिलीज़ होगी 28th of July के दिन. थैंक यू वेरी मच. बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके, बहुत खुशी है यहाँ पे आके. एक्टर्स का सम्मान होता है, एक्ट्रेसेस का सम्मान होता है, टेक्नीशियंस का सम्मान, हर टेक्नीशियन का सम्मान बहुत बड़े आदर की बात है, बहुत बड़े गौरव की बात है. और बहुत अच्छा लग रहा है कि आज यहाँ बहुत सारे टेक्नीशियंस का भी सम्मान हो रहा है. ऑलवेज गुड टू कम टू एन अवार्ड फंक्शन. आई होप आई विन एन अवार्ड, बट बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ आकर. मैं यही कहना चाहूँगा कि आई थिंक इट्स एन ऑनर टेलीविजन की कैटेगरी में एज अ बेस्ट एक्टर, और आई थिंक इट्स नेशनल अवार्ड होता है फॉर फिल्म. आई थिंक फॉर एक्टर्स लाइक अस दिस इज अ नेशनल अवार्ड फॉर कंट्रीब्यूशन ऑफ वर्क इन टेलीविजन, एंड आई एम रियली रियली हैप्पी फॉर आई थिंक नागिन के लिए मिला है
और मेरी नागिन यहाँ पर मेरे साथ एक मैं लेकिन मैं ऑफकोर्स स्टेज पर भी कहूँगा और यहाँ पर भी कहूँगा ये सारा श्रेय एक्चुअली मेरी जो दो बेटियाँ हैं उनको जाता है बिकॉज द डे दे वर बॉर्न 19 अक्टूबर को उसी दिन नागिन की टीआरपी निकली एंड बिकेम द नंबर वन शो एंड दे लैंडेड इन इंडिया और उसके 5 दिन बाद आए मुझे इस अवार्ड से सम्मानित कर रहे हैं सो आई थिंक बहुत उनकी यू नो कहते हैं ना एक एंजल्स आपकी ज़िंदगी में आती है तो एक एंजल तो थी अब दो और आ गई हैं तो आई एम सराउंडेड बाय 3 ब्यूटीफुल एंजल्स आई थिंक एक फिल्म या एक टीवी शो जब भी बनता है वो बिना क्रू से नहीं बन सकता सिर्फ एक्टर्स ही इंपॉर्टेंट नहीं होते इनफैक्ट फॉर दैट मैटर जो आप लोग कर रहे हैं वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट जॉब होती है एक एक्टर के लिए क्योंकि अगर प्रेस नहीं है तो एक्टर कुछ भी नहीं है तो कैमरामैन से लेके सपोर्टिंग एक्टर्स से लेके क्रू से लेके प्रोड्यूसर डायरेक्टर द बेस्ट पार्ट अबाउट दादा साहेब फाल्के अवार्ड्स इज कि वो सब चीज़ों को देखते हैं और सभी को अवार्ड किया जाता है दैट्स वेरी ब्यूटीफुल करें मैं आ चुकी हूँ कविता जी कविता जी कविता जी सो मच श्योर थैंक यू होने के लिए भारत सरकार के नियमों के अनुसार ये प्रोग्राम लिमिटेड ही चलेगा और कई सेलिब्रिटी यहाँ पर ऐसे भी मौजूद हैं देखिए मैं उन लोगों में से हूँ जो बहुत ही जो है ना मटीरियलिस्टिक होते हैं इस कलयुग की मैं आई थिंक लड़की हूँ मुझे अवार्ड लेने में जो खुशी मिलती है प्रेजेंट करने में मिलती है लेकिन उतनी नहीं आई विल बी ऑनेस्ट तो आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि दादा साहब फाल्के अवार्ड एक ऐसा अवार्ड है जो हर कोई पाना चाहता है इंडस्ट्री में हर अवार्ड एक कलाकार के लिए सम्मान की बात होती है हम तो काम ही अप्रिसिएशन के लिए करते हैं कि लोग हमें प्यार करें हमारा काम अप्रिशिएट करें हमें अवार्ड दें रिवॉर्ड दें लेकिन दादा साहब फाल्के अवार्ड इंडस्ट्री का एक ऐसा डिग्निफाइड अवार्ड है जो सबसे सबसे थोड़ा सा अलग है मैं बहुत खुश हूँ कि कैन आई से एट सच अ यंग एज आई एम गेटिंग दिस अवार्ड आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत और हार्दिक आई एम वेरी हम्बल पूरा पूरा सब कुछ एक टीम वर्क होता है एक कलाकार को स्टार बनाने में और लोगों के घरों तक दिलों तक पहुँचाने में पूरी टीम का टेक्नीशियंस का पूरी यूनिट का जैसे एक मुट्ठी चारों उंगलियां बंद हो जाती हैं तो मुट्ठी बनती है वैसे ही एक टीम अगर एक साथ एकता में काम करती है तो एक बहुत ही पावरफुल सी मुट्ठी बनती है पावरफुल सी स्टोरी बनती है सीरियल बनता है या फिल्म बनती है और उसमें से कैरेक्टर्स निकल के आते हैं जो कुछ हीरोइक हो जाते हैं FIR अपने आप में एक ऐसा शो है जो टीम वर्क के बिना हम उसे इमेजिन कर ही नहीं सकते गर्मी इतनी है कि मतलब मेरे सारे थॉट्स भी मेल्ट हो चुके हैं तो आई जस्ट से शॉर्ट में टीम वर्क सर्वोपरि है जहाँ टीम वर्क सटीक है जहाँ हर किसी का यूनिट में आपस में तालमेल है तो प्रोडक्ट अच्छा ही बनेगा सो एवरीबडी शुड वर्क इन हार्मनी थैंक यू इंतजार कर रहे थे ये परफॉर्मेंस ऐसे ही चलने लगी संतोष सिंह सी से मैं बिनती करूंगा कि कुछ खास पेश कर आपके सामने आसानी से कैसे